दोस्तों नमस्कार। आज दोबारा एक अच्छा टेस्टिमोनियल आपके सामने लेके आए हैं हम रेंटस नोवा का। ये बाबा हैं, इनका नाम जानना चाहेंगे। सबसे पहले बाबा क्या नाम है आपका? प्रताप। प्रताप सिंह। कहाँ से? रागा बड्डी। रागाबड़ी से। ये जो आपने रेंटस नोवा का कैप्सूल खाया है, इससे पहले आपको कोई तकलीफ थी? तकलीफ थी 12 महीना 1.5 साल तक। क्या तकलीफ थी? जुकाम बने तो और फिर बुखार होगी। फिर न्यू जीरो ट्री रही गए कोई छल्ला कोई नहीं बैठी। अच्छा। भूख भाग कैसी लग रही थी? भूख को लाग दी बिल्कुल भी। अच्छा। पर चना लावणी आगे बोले चना है लावणी का मैं ठीक हो। अच्छा। बाग भी करके देखी को नहीं हुई। अच्छा। ई फिर ये जाडो आम लग गई फिर तकलीफ होगी। अच्छा बाद हो लगी। जी। मरण का राह हो गया था यदि कैप्सूल लेने लगे तो। जी। आज 20 दिन हो गया 18 दिन हो गया। जी। ये मेरा खूब फायदे से रोट खा से भूख लगे से 3 बार बड़े खा 2 बार। अच्छा। हाँ। और पानी पात पीना? पानी पीऊँ मैं 7 लीटर पानी रोज की पी जाऊँ। अच्छा। हाँ। पेशाब वगैरह? पेशाब खूब लगे था। अच्छा। हाँ, पहले रात में उठने बैठने में भी तकलीफ होया कर दी? उठने में दोनों पाए घास लगा के उठ तो अरे बे। में उठ जाऊँ। अच्छा अच्छा। हाँ। नींद नींद कैसी आओ है? नींद खूब आओ है। खूब अच्छा आराम है? खूब कोई दे ही दो कोई मतलब भी कोई नहीं। इसके बारे में लोग आपकी इसको सुनेंगे, हाँ। जो मैं बना रहा हूँ वीडियो को। हाँ। इस कैप्सूल के बारे में क्या कहना चाहते हो? रेंटस के बारे में खाना चाहिए? खाना चाहिए। कैसा है ये? बहुत तो बढ़िया सर। बहुत बढ़िया है। पानी स्वाद लगे हमें खूब। अच्छा। और पानी घूमता पर सब भूख इसी लगे से टूट की नहीं। अच्छा लग रहा है सारा? हाँ सारा आप खूब खुश हो? लग रही। खुश हो इसको खा के? खूब खुश हाँ। दोस्तों ये देखिए, 10 से 15 दिन में, 20 दिन में रेंटस नोवा के कैप्सूल ने इस प्रकार की सिचुएशन। एज क्या है बाबा आपकी? उम्र? 75 साल होगी। 75 साल की उम्र में जो इंसान खाने पीने से थक जाता है, चलने फिरने से थक जाता है, ये वहां पर भी इतना अच्छा काम कर रहा है रेंटस नोवा। और ये कोई दवाई नहीं है। सबसे बड़ी हमें गर्व इस बात पे है कि ये एक फूड सप्लीमेंट है, घास फूस से बनी हुई एक कैप्सूल है, जड़ी बूटियों से, जो इतना सारा लोगों को फायदा दे रही है। थैंक यू। थैंक यू।